डोमिनोज पिज़्ज़ा मुझे बहुत यम लगता है। मैंने एक बार खाया है, आशु ने खिलाया है, पर मैं क्या करूं, इसको ओपन कैसे करूं? काश आशु आके मुझे खिला देता। बहुत ज़्यादा लालच आ रहा है मुझे। आशु, मुझे प्लीज़ डोमिनोज पिज़्ज़ा खिला दो। अरे वाह यार आशु, थैंक यू। आखिर आशु ने मुझे दे ही दिया। जल्दी जल्दी बैठ के खा लेती हूँ, पहले तो मैं छुप जाऊँ, क्योंकि मम्मा आएगी ना तो बहुत पिटाई हो जाएगी कि जंक फूड खा रही हो। इससे पहले कि मम्मा आ जाए मैं भागूँ। भागो, मम्मा आई।